जिनको भी प्रॉब्लम है हेयर लॉस से वो भी पीआरपी करा सकते हैं। ये मेरा 3rd सेशन है पीआरपी का। प्रोसीजर मैं आपको समझाता हूँ। पीआरपी में क्या होता है, पहले हमारा ब्लड निकाला जाता है, उसको यहाँ पर एक मशीन है, उस मशीन में रखते हैं। उसके बाद उसमें से प्लाज्मा निकालते हैं। अपेरेंटली प्लाज्मा में रिच बायोप्रोटीन्स होते हैं मैम, जो आपको हेयर ग्रोथ में हेल्प करते हैं। तो उसके वजह से पीआरपी कराते हैं और ये मेरा 3रा पीआरपी सेशन है। एक अच्छी बात है, नी रूट्स में आपको 3 कॉम्प्लीमेंट्री पीआरपी सेशन मिल जाते हैं। I am satisfied with the service that was offered to me by New Roots.